एलन मस्क ने अपने इंटरव्यू के दौरान एक ऐसी चीज कह दी जिसको सुनकर सबके खड़े हो गए कान। सौ को पता कि रिसेंटली अभी इन्होंने अपनी साइबर ट्रक को लॉन्च किया जो कि बहुत अमेजिंग ट्रक है, जहां खड़ा होता है लाइन लग जाती है देखने के लिए। तो अब एक ऐसी पॉलिसी निकली है कि आप लोग इस ट्रक को खरीदने के बाद 1 साल तक कहीं भी नहीं बेच सकते। पहले 1 साल चलाओ, चाहे जैसे चलाओ, चाहे गैरेज में छोड़ दो, पड़ा रहे सड़ा रहे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप बेच नहीं सकते इसको। अगर आप बेचोगे तो आपको $55,000 यानी कि 40 लाख रुपए का जुर्माना देना पड़ेगा। अब एलन मस्क ने ऐसा क्यों किया? इसका रीजन है भाई यार स्कैम। आपको पता है कि जब कोई नई गाड़ी लॉन्च होती है तो बहुत सारे लोग ऐसे 2-3-4 ऐसे खरीद के रख लेते हैं और उसकी डिमांड बहुत ज्यादा रहती है, तो वो लोग उसको एक्स्ट्रा प्राइस में बेचते हैं, लाख 2-2 लाख ऐसे बढ़ाकर बेचते हैं। तो ऐसे स्कैम इनके ट्रक के साथ ना हो इसलिए ऐसा कर रहे हैं। लेकिन एक और चीज है जो कि आप लोग नहीं करते हो, लाइक सब्सक्राइब